Hello guys, so welcome to the channel as well as welcome to this new video. Now I have already done three of the earlier videos on the same topic of note making, wherein I did discuss subjects in particular as such also as well as note making in general. So all the general questions that you guys have been asking regarding note making, like whatever problems you face, what are the situations wherein you do not understand how to proceed with this issue. So I have dealt with all of them, most of them, and a few here and there will be dealt accordingly. So I also asked you that specify me a particular subject, a particular chapter, a particular book, and then I'll be making the notes as you know this session is going. So alongside I'll be doing that also. So the majority of the people did ask me to go for Spectrum, Modern Indian History. So here I am with this particular book. I of course cannot make the entire book, or you can say the entire chapter, but a major portion of one particular chapter I'll be doing here so that you simultaneously understand how to proceed with that, right? So as you can see on the screen, the details are given. If you have your book also, be it in online format like the PDF one, or you have the hard copy, pause the video, have that book with you, like just keep it alongside, see the chapter also, read the lines, and then see what I am doing, for the note making. Before I proceed, I would again like to request you, kindly subscribe the channel. If you think the videos are of importance to you, please help me spread the word. This is a new initiative just from my end. I'm doing it just for your sake, because you guys have asked me and I have like no other way to communicate with you. Also, kindly like the videos, please comment on them, give me your feedback, as well as share with more number of people. So we begin with this book, which is A Brief History of Modern India by Rajiv Vahir, of course, Spectrum book. So the edition which I am using right now, I also have the PDF only. So it's 2017 edition, the revised one. And most of you have asked me to do this national movement thing. So I guess that's the major issue among you all, that how do you proceed with the national movement topic. So unit 6, national movement of this 2017 edition, national movement 1905 to 1918. Now that a few chapters are being covered in this entire unit, but I'll just be dealing with a small section of this particular chapter, because that's the first chapter in under this unit. Chapter number 12, Era of Militant Nationalism. So the time frame they're covering here is 1905 to 1909. I hope you can see this on the screen. So now we'll proceed with this and we'll just use the main content. Okay? So I'm reading the topics, like you can say the content alongside. I have another thing open also, another device. I have the PDF. Aapke paas bhi book hai, toh aap usko saamne lekar hi khole, taki aapko bhi samajh aaye ki wo padhne ke baad मैं यहाँ पर लिख के आ रही हूँ. ठीक है, चलो. सो द चैप्टर बिगिन्स बाय सेइंग, द टाइटल ऑलरेडी इज हियर, राइट, दिस वन, चैप्टर 12, एरा ऑफ मिलिटेंट नेशनलिज्म 1905 टू 1909. द चैप्टर बिगिन्स बाय गिविंग यू अनदर हेडिंग, विच इज अनदर मेजर हेडिंग, राइट. सो दिस इज, and you will have to mind my handwriting, as I have told you, I am just a beginner, using these techniques and using the pen tab etc for making the notes online. So thoda sa aapko handwriting ke sath adjust karna padega. I am a pen paper person, kafi dikkat ho jati hai mere liye ye sab karna, but theek hai, I think as and when I proceed, thoda practice ho jayega to mere liye bhi ye convenient hoga, hai na. तब तक आप बस टेक्निक समझिए, हैंडराइटिंग तो आपकी अपनी होनी है आपके नोट्स में एनीवेज. सो द मेजर हैंडराइट मेजर टॉपिक सेज ग्रोथ ऑफ मिलिटेंट नेशनलिज्म. ओके, सो द लाइन सेज, द पैराग्राफ, द इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ, अ रेडिकल ट्रेंड ऑफ अ मिलिटेंट नेशनलिस्ट अप्रोच टू पोलिटिकल एक्टिविटी स्टार्टेड एमर्जिंग इन द 1890s एंड इट टुक अ कॉन्क्रीट शेप बाई 1905. एज एन एडजंक्ट टू दिस ट्रेंड, अ रिवॉल्यूशनरी विंग also took shape. So basically they are just introducing you to this phenomena, that when did it start. So we see here they are talking about 2 years, theek hai, 1890s se leke 1905 tak, this is the year they have given. So what do we do here is, 1890s ke sath hum kya likh sakte hain, emergence of so they say a radical trend of a militant nationalist approach to political activity started emerging in this year. So emergence of radical trend of militant
nationalist approach. And 1905, what they said is that it took a concrete shape by 1905. So, bas itna bhi likh lene pe aapko samajh aa jayega that what is the significance of these 2 years. Theek hai? So, yahan se basically things got started and yahan tak jaate jaate usne ek bahut important shape, ek concrete, ek fixed kind of shape, ek strong shape le liya tha. The another major heading, I should actually, you know, use different colors also so that the heading thing doesn't get confused. Another within this major heading, basically growth of militant nationalism, this was just the introduction, right? So uske niche they say another subheading is why militant nationalism grew. Now we do not need to give this heading basically, so because they are discussing the factors which contributed to the rise of militant nationalism, so we can also just, you know, use a little number of words, less number of words basically, to give our title. So, or you can say like this, rise of militant nationalism factors. ठीक है, वो छोटा हो जाता है ना, और it's catchy also. Catchy होता है तो आपको समझने में, last में जब आप revise करते हो आसानी होती है कि ठीक है यहाँ से कैसे proceed करना है. Okay, the first, now what you can do is either scroll your PDF or just turn around the pages of your book, of your hard copy, and you will see that they have given many factors regarding this. So, uske andar bhi subheading hai, theek hai? And uske andar mein explanations hai. So, within all those subheadings, they have certain explanatory paragraphs. Now, either what you can do is just to write the headings first of all, theek hai? Like one, yahan aise aise karke. That can be one approach, and then whatever are the you can say the details, aap usko side mein short karke add kar sakte ho. But that can prove to be a cumbersome, little bit cumbersome, because kitna space lagega kaun se explanation mein, you do not yet know. I'm assuming that, you know, anyone who is watching this video is doing this chapter for the first time. और इवन इफ यू आर नॉट डूइंग, जस्ट अज्यूम कि अगर आप बिल्कुल एक बिगनर हो तो आप नोट मेकिंग कैसे करोगे, आपको पता ही नहीं है कि आने वाले कंटेंट में क्या आ रहा है. एंड ऑल्सो आई एम अज्यूमिंग दैट यू नो दोज पीपल आर सीइंग दिस, और एटलीस्ट दिस वीडियो विल हेल्प ओनली दोज पीपल हु आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड कि साथ में पढ़ते पढ़ते नोट्स कैसे बनाना है. आई एम नॉट डूइंग हियर दैट पार्ट कि हम लोग पहले एक बार पढ़ चुके हैं, वी आर डन विथ यू नो वन रीडिंग और टू रीडिंग, और वी हैव सीन द क्वेश्चन पेपर्स, वी नो कि कैसे करना है, सब कुछ पढ़ पढ़ा के उसके बाद नोट्स बना रहे हैं, हाईलाइट कर लिया. वी आर नॉट डूइंग दैट, वी आर जस्ट रीडिंग इट फॉर द फर्स्ट टाइम. आई एम अज्यूमिंग दैट वी आर रीडिंग इट फॉर द फर्स्ट टाइम, आई एम मेकिंग द नोट्स साइमल्टेनियसली. नाउ जब हमने देखा कि ठीक है अब तो ये फैक्टर्स की बात करेंगे कि मिलिटेंट नेशनलिज्म का राइज कैसे हुआ, सो हमें तो पता ही नहीं है कि आगे आने क्या वाला है, तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए अब हम बनाएंगे. ठीक है, सो आई प्रेफर कि छोटे छोटे सब हेडिंग्स जो हैं वो देते चलते हैं नीचे ही, उसके नीचे फिर एक्सप्लेनेशन, बिकॉज हमें तो पता ही नहीं है कि एक्सप्लेनेशन का लेंथ कितना होना है. राइट, ऑनलाइन इफ यू आर मेकिंग, इफ यू विल यू नो यूज एवरनोट और सम अदर एप्स टू लाइक सम अदर थिंग्स टू मेक ऑनलाइन नोट्स, आप क्या कर सकते हैं, यू कैन जस्ट, ये साइड में मैं बस एक्स्ट्रा समझा रही हूँ, दिस इज नॉट अ पार्ट ऑफ दिस नोट. ठीक है, जैसे यहाँ पे हेडिंग दिया ना आपने मान लो फैक्टर्स का, तो क्या कर सकते हो आप, ऐसे बॉक्स बना सकते हो, मैंने पॉलिटी में प्रियम्बल में दिखाया था. ठीक है, ऐसे करके आप बॉक्स बना लोगे, यहाँ पे फैक्टर वन, फैक्टर टू, फैक्टर थ्री, एंड देन यू कैन हैव द डिटेल्स. ठीक है, अगर आप हार्ड कॉपी में भी कर रहे हो, बिकॉज ऑन स्क्रीन मेरा भी थोड़ा हाथ भाग रहा है ना, यू नो ऑन दिस पेन, तो मेरे लिए बहुत टफ होगा कि बनाकर मैं छोटा छोटा लिखूँ टेबल बना के. बट इवन ऑन पेपर इफ यू हैव लाइक ए फोर साइज, तो उसको आप दो पार्ट्स में या तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो. ठीक है, एंड अकॉर्डिंगली यू कैन जस्ट राइट द फैक्टर्स, बट आई विल जस्ट बी स्क्रॉलिंग द स्क्रीन एंड राइटिंग, जस्ट अंडरस्टैंड कि मेरा प्रॉब्लम क्या है, बट आप उसको अपने तरीके से एडजस्ट मॉडिफाई कर सकते हो. सो द फर्स्ट फैक्टर रिलेटेड टू राइज ऑफ मिलिटेंट नेशनलिज्म इज वॉट दे से इज रिकॉग्निशन ऑफ द ट्रू नेचर ऑफ ब्रिटिश रूल. सो ईदर यू राइट यू नो दैट एंटायर हेडिंग, और अगर अपने लैंग्वेज में करना है तो आप लिख सकते हो ट्रू नेचर ऑफ ब्रिटिश रूल रिकॉग्नाइज्ड. ठीक है, अच्छा उसके अंडर में क्या क्या आएगा,
Having seen, I'm reading what they have given as explanation. Having seen that the British government was not conceding any of their important demands, the more militant among those politically conscious got disillusioned and started looking for a more effective mode of political action. So the background they are saying, ki what was the main reason that the British government was not conceding to their important demands. Okay? So, हम लोग लिखेंगे मतलब वी कैन राइट लाइक दिस दिस इज जस्ट वन अप्रोच आप अपने तरीके से भी बना सकते हो ब्रिटिश गवर्नमेंट डिडंट कंसीड टू इम्पॉर्टेंट डिमांड्स सो व्हाट हैपेंड ठीक है अब उसको एरो इधर से देके लिखो या यहीं से देके लिखो दैट डिपेंड्स सो व्हाट हैपेंड दे स्टार्टेड टू लुक फॉर अनदर इफेक्टिव मोड So, the militants looked for effective mode of political action. यहाँ पे हमने छांटा ना, we haven't just exactly copied everything. ठीक है, they got disillusioned and they started looking and then more militant among those politically conscious. इतना तो मतलब these things are a bit of like you know which can be considered as understood. सब कुछ लिख देंगे तो फिर कॉपी पेस्ट हो जाएगा देर इज नो पॉइंट सो ओनली द थिंग्स विच विल हेल्प यू इन द फाइनल अंडरस्टैंडिंग सो द मेन रीजन वॉज कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने उनकी डिमांड्स को रिकॉग्नाइज कर नहीं किया और यू कैन से दे डिडंट कंसीड टू दैट सो दे वॉन्टेड टू हैव सम अनदर मोड ऑफ पोलिटिकल एक्शन ऑल्सो द फीलिंग सो दिस इज लाइक विद इन दिस ऑल्सो दिस इज वन इंपॉर्टेंट थिंग देन ऑल्सो द फीलिंग दैट ओनली एन इंडियन गवर्नमेंट कुड लीड इंडिया ऑन टू अ पाथ ऑफ प्रोग्रेस स्टार्टेड अट्रैक्टिंग मोर एंड मोर पीपल So another thing was feeling of Indian feeling of only an Indian government to help in progress. ठीक है दीज थिंग्स विल हैपन वाइल यू आर मेकिंग नोट्स ये छोटा छोटा चीज़ ना छूटते चला जाएगा ऐसा होता है ऐसा मतलब मुझसे भी ऐसा एक बार में नहीं हो जाता है तो इट टेक्स टाइम तो फिर उसको आगे पीछे आप ऐसे एस्ट्रिक वगैरह दे करके एडजस्ट कर सकते हैं ठीक है So feeling of if only an Indian government to help in the progress or country's progress, kuch bhi. Okay. The economic miseries of 1890s further exposed the exploitative character of colonial rule. Theek hai? So you can say, because we are understanding ki heading hi bata rahi hai ki British rule ke true nature ko recognize kiya gaya. So anything we are writing of course relates to them. So we do not need to repeat them in every single point. So you can say that exploitation witnessed in economic, ठीक है these are the things which you should take care of. Exploitation witnessed in economic miseries of 1890s. Severe famine killed 90 lakh persons between 1896 and 1900. So फिर आप वो भी लिख सकते हो 1896 to 1900 सीवियर फेमीन ये सफिशियंट होगा समझने के लिए कि ऑफकोर्स इससे काफ़ी लॉस हुआ होगा डेथ्स हुए होंगे तभी हम इसको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट कंसिडर कर रहे हैं ब्यूबोनिक प्लेग अफेक्टेड लार्ज एरियाज ऑफ द डेक्कन देर वर लार्ज स्केल रायट्स इन द डेक्कन ठीक है फिर आप सिर्फ इतना लिख लो कि डेक्कन में क्या क्या प्रॉब्लम हुई प्लेग हुआ लार्ज स्केल रायट्स हुए बस समझने के लिए ठीक है इतना तो अगर अवॉइड भी करना चाहो तो कर सकते हो बट आई वुड से कि सिंस यू आर ट्राइंग टू एंड यू नो कंसिडरिंग द फैक्ट दैट यू हैव इनफ टाइम इन योर हैंड 2019 वाले तो ये सोच गलती भी मत करना ये सोचने की कि आप ऐसा अभी कुछ स्टार्ट करोगे वंस इफ़ यू आर लाइक नॉट डन विथ योर फुल प्रिपरेशन इतना टाइम है नहीं आपके पास बट आगे के लिए यू ऑफकोर्स कैन यूज दिस अप्रोच The nationalists were wide awake to the fact that instead of giving more rights to the Indians, the government was taking away even the existing ones. ठीक है तो फिर वो आप कैसे लिख सकते हो कि awareness, because you know they are saying कि ठीक है they were aware about it, or you can say the nationalists, so awareness about the British. Government taking away existing rights. ठीक है
सो टेकिंग अवे एग्जिस्टिंग राइट्स, ये कर सकते हैं. नाउ विद इन दिस ऑल्सो दे हैव गिवन यू नो सर्टेन ईयर्स, इन्होंने क्या करा हुआ है, सर्टेन ईयर्स दिए हुए हैं. सो हर उस ईयर में कुछ कुछ हुआ. सो अगर आपको इन ईयर्स के बारे में, इफ़ यू आर वेरी कंफर्टेबल विद देम, लाइक इफ़ यू हैव गुड मेमोरी, इफ़ यू जस्ट रीड इट एट वंस और ट्वाइस और थ्राइस एंड इट्स देयर इन योर माइंड, सो यू डू नॉट नीड टू राइट. बट अगर आपको लगता है कि नहीं, सिंस आई एम मेकिंग द नोट्स, आई विल इंक्लूड यू नो ऑल दीज थिंग्स ऑल्सो, तो आप उस पर भी टाइम थोड़ा सा दे सकते हो. अभी मुझे यहाँ थोड़ा लिखने में इससे टाइम लग रहा है क्योंकि आई एम नॉट फ्लुएंट विथ यू नो ऑन दिस राइटिंग ऑन दिस टैब. हैड इट बीन पेपर, अभी तक मैंने 8-10 मतलब आराम से स्क्रॉल कर करके टाइम्स लिख लिया होता. सो एम गुड, आई हैव गुड स्पीड ऑन पेपर, तो थोड़ा सा इसलिए टाइम लग रहा है. 1892, आप ऐसे बना ईयर वाले चीज़ों को ना, यू कैन जस्ट राइट इट लाइक दिस. सो 1892 में दे आर राइटिंग, द इंडियन काउंसिल्स एक्ट वर क्रिटिसाइज्ड बाई नेशनलिस्ट एज इट फेल्ड टू सेटिस्फाई देम. ठीक है, सो डिससैटिस्फाइड नेशनलिस्ट क्रिटिसाइज्ड इंडियन काउंसिल्स एक्ट. ठीक है, आपके पास कितना जगह होगा उसी अकॉर्डिंग आप वो लिख लेंगे. ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट हमने उसके बाद जो नेक्स्ट ईयर इन्होंने दिया हुआ है दैट इज 1897, तो वो आप ऐसे अगर करते हो 1897, द नाटू ब्रदर्स वर डिपोर्टेड विदाउट ट्रायल एंड तिलक एंड अदर्स इम्प्रेजेंट ऑन चार्जेस ऑफ सिडिशन. सो दे आर गिविंग यू इंसिडेंसेज ऑफ टू ऑफ द इवेंट्स दैट, और यू कैन से टू सच इंसिडेंट्स, राइट. सो वन इज डिपोर्टेशन ऑफ नाटू ब्रदर्स विदाउट ट्रायल. सो आप कैसे भी लिख सकते हो, नाटू ब्रदर्स डिपोर्टेड. ठीक है, आप इसको पूरा लिखना ब्रदर्स. ठीक है, अभी आई एम जस्ट राइटिंग टू मेक यू अंडरस्टैंड, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए. ठीक है, ये बॉक्स ढंग से बना लेना. नाटू ब्रदर्स जस्ट अ सेकेंड, या डिपोर्टेड विदाउट ट्रायल. Deported without trial, that can be one sub point. और दूसरा इन्होंने क्या दिया हुआ है, तिलक एंड अदर्स imprisoned on charges of sedition. So you can write that sedition charges, which led to imprisonment of. ठीक है, led to लिखने की जरूरत नहीं है, वो तो symbolize हो जाएगा ना, वहीं पर तो आप बचाते हो words को. imprisonment of तिलक एंड अदर्स लिखो या एटसेट्रा लिखो, चल जाएगा. सो सिमिलरली यू कैन मेक अदर बॉक्सेज, लाइक 1898 रिप्रेसिव लॉज अंडर IPC सेक्शन 124A वर फर्दर एम्पलीफाइड विथ न्यू प्रोविजन्स अंडर IPC सेक्शन 156A. ठीक है, सो फिर आपने बना लिया 1898 का, उसके जो पॉइंट्स उसको लिख लिए, उसके बाद यू विल हैव लाइक 1899, जितना स्पेस आपको लगे, देन यू हैव 1904 में बहुत सारे इंसिडेंट्स हैं, तो आप 1904 को लिखे बड़ा सा बॉक्स बना के, फिर उसके अंदर जैसे यहाँ पे हमने सब पॉइंट्स दिए हैं, आप उसको छोटे छोटे उसमें लिख सकते हो. सो यू विल हैव दिस चार्ट वेरी मच यू नो रेडी एंड हैंडी. ऑल्सो ब्रिटिश रूल वॉज नो लॉन्गर प्रोग्रेसिव सोशली एंड कल्चरली, इट वॉज सप्रेसिंग द स्प्रेड ऑफ एजुकेशन स्पेशली मास एंड टेक्निकल एजुकेशन. सो ये वाला पॉइंट जो है वो आप यहाँ पर भी कहीं पर घुसा सकते हो, जैसे अगर आपके शीट में यहाँ पर जगह है, ठीक है, तो यहाँ पे भी आप लिख लो कि ठीक है, नो इट सेज ऑल्सो ब्रिटिश रूल वॉज नो लॉन्गर प्रोग्रेसिव सोशली एंड कल्चरली, दे वर सप्रेसिंग द स्प्रेड ऑफ एजुकेशन. सो ब्रिटिश सप्रेसिंग स्प्रेड ऑफ एजुकेशन. ठीक है, एजुकेशन स्पेशली दे आर टेरिंग की मास और टेक्निकल, तो ये लिख भी सकते हो वरना उतना भी चलेगा. ओके, सो वन फर्स्ट पॉइंट जो था ये काफ़ी बड़ा था एक्चुअली, दैट इज़ वाई यू नो इट टुक दिस मच ऑफ टाइम. ये जो फर्स्ट पॉइंट था ना, ये ट्रू नेचर वाला, ये काफ़ी बड़ा था बिकॉज दैट ऑफकोर्स द मेन पॉइंट. उन्होंने ब्रिटिश रूल के काफ़ी चीज़ें रिकोगनाइज करी द नेशनलिस्ट, देयरफॉर दे स्टार्टेड दिस थिंग, राइट. तो फिर दूसरा सब पॉइंट आता है ग्रोथ ऑफ कॉन्फिडेंस एंड सेल्फ सपोर्ट, सेल्फ रिस्पेक्ट, सॉरी. सो यू कैन से ग्रोथ ऑफ कॉन्फिडेंस एंड सेल्फ रिस्पेक्ट. ओके, इस सब हेडिंग के अंदर है देर वॉज अ ग्रोइंग फेथ इन सेल्फ एफर्ट. तिलक, औरबिंदो एंड विपिन चंद्रपाल रिपीटेडली अर्ज द नेशनलिस्ट टू रिलाई ऑन द कैरेक्टर एंड कैपेसिटीज ऑफ द इंडियन पीपल.
a feeling started gaining currency that the masses had to be involved in the battle against colonial government, as they were capable of making the immense sacrifices needed to win freedom. So the crux of this entire paragraph, or whatever five, six lines I have read, is that now the focus was being shifted to the masses, right? That involvement of masses would help, need to be in this battle, so that because they are capable of making immense sacrifices, and that is what is needed to win the freedom. So you can just write it like this: recognition of people's, okay, people's bolo ya masses bolo, recognition of people's involvement in fight against British, recognition of people's movement in fight against British, likho colonial government, likho kuch bhi jo, which you know is like shorter for you, against British. क्योंकि ये यहाँ पे एरो बना के आप लिख सकते हो, बिकॉज दे कैन मेक सैक्रिफाइसेस, ठीक है, और यही सैक्रिफाइसेस से क्या होगा, हमें मिलेगा फ्रीडम. ऑल्सो दे हैव गिवन द नेम ऑफ थ्री पीपल, सो यू कैन जस्ट मैंशन देम ऑल्सो, ताकि आपको ध्यान रहेगी, ठीक है, इनका क्या रोल था. सो दे हैव मैंशनड अबाउट तिलक, दे हैव मैंशनड अबाउट औरबिंदो, एंड दे हैव ऑल्सो मैंशनड अबाउट बिपिन चंद्र पाल. तो आप उतना अगर लिख लेते हैं तो दैट इज़ फाइन इनफ. तो आपने देखा वो 5-6 lines, ये बस इतने ही पॉइंट्स में समराइज हो गई, ठीक है. नेक्स्ट इज नंबर थर्ड, यू कैन से इज ऑन ग्रोथ ऑफ एजुकेशन, ठीक है. सो ग्रोथ ऑफ एजुकेशन, इट सेज while on the one hand the spread of education led to an increased awareness among the masses, on the other hand the rise in unemployment and underemployment among the educated drew attention to poverty and the underdeveloped state of the country's economy under colonial rule. This added to the already simmering discontent among the more radical nationalists. So growth of education mein aapko dono points dikh rahe hain, theek hai. Ek taraf positive kya dikh raha hai, increased awareness among the masses. तो इसका जो मतलब पॉजिटिव इम्पैक्ट है वो आप ऐसे लिख सकते हो, क्या है ये सब ना, एरो बनाना, पॉजिटिव ऐसे लिखना, अपने पर्सनल नोट्स में कर सकते हो, एग्जाम में मत करने की गलती करना, इतना भी शॉर्टकट नहीं करना है एग्जाम में, लेकिन अपने नोट्स के लिए तो कर ही सकते हैं ना. सो इंक्रीज्ड अवेयरनेस अमंग मासेस, क्योंकि आपको दोनों पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों एस्पेक्ट्स दिखाने हैं वेर एवर इट्स एप्लीकेबल. सिर्फ एक ही चीज़ लिखना इज नॉट राइट. सो ये हमने लिख लिया, बट रीज़न क्या था, ठीक है, मिलिटेंट नेशनलिस्ट्स के राइज होने का, तो वो चीज़ जो है वो नेगेटिव एस्पेक्ट से आई, और नेगेटिव एस्पेक्ट क्या था, इंक्रीज इन अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट एंड अंडर एम्प्लॉयमेंट अमंग एजुकेटेड, ठीक है, और इसके वजह से क्या हुआ, पॉवर्टी हुई प्लस अंडर डेवलप्ड इकोनॉमी हुई, ठीक है. सो पॉवर्टी हुई, अंडर डेवलप्ड इकोनॉमी हुई, तो जिसकी वजह से लोगों को समझ आया कि नहीं, हमें ध्यान देना पड़ेगा. दिस एडेड टू द ऑलरेडी सिमरिंग डिसकंटेंट अमंग द मोर रेडिकल नेशनलिस्ट. तो वो समझने वाली बात है कि पहले से सिचुएशन और ख़राब थी, इस इकोनॉमी वर्स कंडीशन की वजह से वो और ख़राब हो गई. ओके, देन अनदर पॉइंट इज द नेक्स्ट फैक्टर यू कैन से इज इंटरनेशनल influences. I hope you are understanding कि हम इसमें कर क्या रहे हैं, right? आपको कुछ तो help मिल ही रहा होगा, and this is for those who want to do something with spectrum, like you know, who want to make notes out of it, or who want to understand कि how to deal with spectrum. If you belong to that lot of people who are fine studying spectrum in a way it is being there, it is present in the market or like online, whatever it is, कि just उसी में highlight कर लिया, because almost every single line in the book is important. That itself is like a note. I don't deny that. But जिसको बिल्कुल अपने ही notes से comfortable होता है पढ़ने में, someone like me, उनके लिए है ये session, ठीक है. So international influences, remarkable progress made by Japan after 1868 and its emergence as an industrial power opened the eyes of Indians to the fact that economic progress was possible even in an Asian country without any external help. Similarly, they have given, you know, example of other things also, like defeat of Italian army by Ethiopians 1896 mein, Boer Wars 1899 to 1902,
फिर आपका रशिया जापान्स विक्ट्री ओवर रशिया तो 1905, सो यू नो दैट यू कैन डू हियर, ईयर्स लिख के जो भी इवेंट्स हुए उनका इन्फ्लुएंस हुआ वो लिख सकते हैं. देन अनदर पॉइंट इज रिएक्शन टू इंक्रीजिंग वेस्टर्नाइजेशन, फिर उसके अंदर में भी वेस्टर्नाइजेशन से कैसे हुआ. फॉर इंस्टेंस दे से, आई एम नॉट राइटिंग एवरीथिंग नाउ क्योंकि समझाने के लिए आई गेस दिस वॉज सफिशियंट, बट आपने जैसे फर्स्ट दिया, फिफ्थ दिया रिलेटेड टू वेस्टर्नाइजेशन. सो इट सेज द न्यू डीलरशिप फेल्ड द स्ट्रैंगल होल्ड ऑफ एक्सेसिव वेस्टर्नाइजेशन एंड सेंस्ड कोलोनियल डिजाइंस टू सबमर्ज द इंडियन नेशनल आइडेंटिटी इन द ब्रिटिश एम्पायर. तो ये जो लाइन है वो तो मतलब हेडिंग से ही समझ आ जा रही है कि इंक्रीजिंग वेस्टर्नाइजेशन से काफ़ी इम्पैक्ट पड़ा, बट उसका मेन क्रक्स क्या है. द इंटेलेक्चुअल एंड मॉरल इंस्पिरेशन ऑफ द न्यू लीडरशिप वॉज इंडियन, ठीक है. सो यू कैन राइट कि न्यू इंडियन लीडरशिप, और बगल में आप लिख सकते हैं इंटेलेक्चुअल एंड मॉरल इंस्पिरेशन. फिर व्हाट आर द, हु वर दोज इंटेलेक्चुअल्स, उनके नाम यहाँ पे दिए हुए हैं, आप बस लिख लेना. स्वामी विवेकानंद, बंकिम चंद्र चैटर्जी, स्वामी दयानंद सरस्वती, ठीक है. सो दे इंस्पायर्ड मेनी यंग नेशनलिस्ट विद देयर फोर्सफुल एंड आर्टिकुलेट आर्ग्यूमेंट्स. आर्ग्यूमेंट्स वगैरह लिखने की जरूरत नहीं है, इवन इफ यू जस्ट राइट कि इंटेलेक्चुअल्स और इनके नाम, वो समझने के लिए इतना तो आपको आंसर में लिखने का टाइम भी नहीं मिलेगा और आपके पास भरपूर कंटेंट होगा. यू विल हैव इनफ ऑफ कंटेंट टू राइट इन द पेपर, सो यू जस्ट नीड टू हैव अ ब्रीफ आइडिया अबाउट इट. सब कुछ नहीं लिखना है, ठीक है. उन्होंने स्पीच दिए कि उन्होंने आर्ग्यूमेंट किए कि उन्होंने क्या किया, वो नहीं करना है. नाम लिख लो, सफिशियंट है. ओके, पेंटिंग इंडियाज पास्ट इन ब्राइटर कलर्स दैन द ब्रिटिश आइडियोलॉग्स हैड, तो ये भी लिखने की जरूरत नहीं है. तो अंडरस्टूड है ना कि ब्रिटिश से तो अच्छा ही बता रहे होंगे, तभी तो उनको इंटेलेक्चुअल मान के यहाँ पर मतलब उनकी बात को सुना गया. दीज थिंकर्स एक्सप्लोरेड द मिथ ऑफ वेस्टर्न सुपीरियॉरिटी बाई रेफरिंग टू द रिचनेस ऑफ इंडियन सिविलाइजेशन इन द पास्ट. ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है. सो इफ यू हैव रिटन यू नो समथिंग लाइक दिस कि इंटेलेक्चुअल्स हैं और आपने बगल में उनके नाम लिख लिए, सपोज 1, 2, 3, 4 जो भी है, तो उसके बाद आप लिख सकते हैं व्हाट दे डिड, रेफर्ड टू, रेफर्ड भी नहीं कि ऐसे एरो करके लिख सकते हो कि इम्फेसिस ऑन रिचनेस ऑफ इंडियन सिविलाइजेशन इन पास्ट, ठीक है. तो ये एक इम्पॉर्टेंट बात हो जाता है कि मेन एजेंडा जो उन्होंने पकड़ा हुआ था या फिर मेन क्या पॉइंट पकड़ के उन्होंने लोगों को इन्फ्लुएंस करना शुरू किया, उसको बस लिख लो. दयानंद पॉलिटिकल मैसेज वॉज इंडिया फॉर द इंडियंस. सो ये मतलब अगर आपको मन है तो एक लाइन में लिख लो, इसमें कोई ऐसे बहुत ज़्यादा तो टाइम वेस्ट होना नहीं है. दयानंद एंड जो भी उनका वो मैसेज था. सिमिलरली यू हैव सर्टेन अदर पॉइंट्स लाइक आई गेस 3-4 मोर. वन इज डिससेटिस्फैक्शन विद अचीवमेंट्स ऑफ मॉडरेट्स. देन यू हैव रिएक्शनरी पॉलिसीज ऑफ कर्जन, लॉर्ड कर्जन. देन यू हैव एग्जिस्टेंस ऑफ अ मिलिटेंट स्कूल ऑफ थॉट. एंड देन द लास्ट पॉइंट गिवन हियर इज एमर्जेंस ऑफ अ ट्रेंड लीडरशिप. तो उसको जब आप यहाँ पर कर लोगे, मान लो ऐसे, ठीक है, 6, 7 एंड सो ऑन करके, तो आपका वो फर्स्ट ब्रॉडर हेडिंग खत्म हो जाएगा जहाँ पे हम फैक्टर्स डिस्कस कर रहे थे. देन द नेक्स्ट हेडिंग कम्स विच इज द स्वदेशी एंड बॉयकॉट मूवमेंट, ठीक है, स्वदेशी एंड बॉयकॉट मूवमेंट. फिर अब उसके अंडर क्या हेडिंग आती है, फिर आप अकॉर्डिंगली करेंगे. आई एम नॉट डूइंग दिस एज ऑफ नाउ. द स्वदेशी मूवमेंट हैड इट्स जेनेसिस इन द एंटी पार्टीशन मूवमेंट विच वॉज स्टार्टेड टू अपोज द ब्रिटिश डिसीजन टू पार्टीशन बंगाल, ठीक है. तो इसका जेनेसिस क्या था स्टार्टिंग में, ये अगर ऐसे एरो दे रहे हो तो समझ आ रहा है कि इसी के बारे में बात करें, वो एक लाइन में लिख लो. देन दे हैव सर्टेन अदर सब हेडिंग्स लाइक पार्टीशन ऑफ बंगाल टू डिवाइड पीपल, तो वो हेडिंग दे दिया, फिर उसके अंदर के पॉइंट्स लिख लिए. फिर देन यू हैव एंटी पार्टीशन कैंपेन अंडर मॉडरेट्स, तो फिर वो मेजर हेडिंग दे दी, फिर उसके अंदर के पॉइंट्स लिख लिए. ऐसे कर करके आप आगे बढ़ सकते हो. देन यू हैव अनदर मेन हेडिंग द मूवमेंट अंडर एक्सट्रीमिस्ट लीडरशिप, तो फिर आप उसको मेन हेडिंग को दे दो, द मूवमेंट अंडर एक्सट्रीमिस्ट लीडरशिप, ठीक है, ये मेन हेडिंग हो गया. फिर उसके अंदर इंट्रोडक्शन है, तो पहले तो इंट्रोडक्शन दे दो और फिर इंट्रोडक्शन में जो जो पॉइंट्स आएंगे वो आप लिख लोगे. एंड देन यू विल हैव फिर अनदर सब हेडिंग विच सेज फॉर इंस्टेंस द एक्सट्रीमिस्ट प्रोग्राम. हेडिंग देने में कंजूसी मत करना, बिकॉज इट मेक्स योर वर्क सिंपलर लाइक एनी थिंग. तो द एक्सट्रीमिस्ट प्रोग्राम, ये फिर मेजर सब हेडिंग है. फिर इसके अंदर के पॉइंट्स, देन यू हैव अनदर इज लाइक न्यू फॉर्म्स ऑफ स्ट्रगल,
न्यू फॉर्म्स ऑफ स्ट्रगल, तो फिर उसको लिख के फिर उसके अंडर के, ठीक है. सिमिलरली व्हेन यू कंटिन्यू, एक टाइम तो आएगा ही जहाँ पे आपका चैप्टर खत्म हो जाएगा, तो उसमें बहुत ज़्यादा परेशान होने की बात नहीं है. दिस इज ऑल अबाउट प्रैक्टिस. सो वंस यू आर डन विद दिस, आई थिंक दिस विल बी हेल्पफुल. एंड आई रिपीट, दिस इज़ फॉर दोज हु वुड लाइक टू यू नो मेक नोट्स आउट ऑफ स्पेक्ट्रम. जिनको नहीं करना है, दैट इज़ परफेक्टली फाइन. आप बुक से ही पढ़ने में कंफर्टेबल हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, जस्ट गो अहेड विद दैट, राइट. सो आई एम डन विद द हिस्ट्री एज ऑफ नाउ, गिविंग यू अ सैम्पल. आई सी वट अदर सब्जेक्ट्स कैन बी टेकन अप. पॉलिटी मैंने ले ही ली है, जोग्राफी थोड़ा सा बता ही दिया था, एनवायरमेंट कर ही दिया था, आर्ट एंड कल्चर देखती हूँ अगर कुछ स्पेसिफिक उसका समझ आता है कि कैसे करना, मतलब बताना है तो. अदरवाइज ऑन वन हैज़ टू बी, वन सेशन हैज़ टू बी डन ऑन द करेंट अफेयर्स. So I'll be try making them soon. And once, you know, this note making sessions are done, then I'll start teaching the main content on the platform, like on this channel, ठीक है. तो अभी तो ये बस एक तरह का help था आपके लिए. जो main content पढ़ाने का काम होगा वो भी जल्दी शुरू होगा. So just be with me, help me, please help me spread the word, please subscribe to the channel. I really need your support. Like the videos, comment them, ठीक है. चलो bye bye guys, take care. I hope you will just be helped out of this, ठीक है. चलो bye bye.